आप कौन है? आप कौन है? आप कौन है? आप कौन है? मुझे नहीं जानते, बड़े बदकिस्मत हो। अरे इस संसार में दो ही तो चक्रधारी है, ऊपर सुदर्शन चक्कर वाला और नीचे मैं उसकी टक्कर वाला। विक्रांत, विक्रांत, टपोरे, शान पत्ती मत कर। रात का टाइम है, इतनी मार मारूंगा कि एम्बुलेंस भी नहीं आ पाएगा। ए टपोरी, डायलॉग नहीं। आजकल पब्लिक के पास टाइम नहीं है। क्या नहीं है? हाँ। शमशान घाट के कुत्ते की तरह जाना और गली के कुत्ते की तरह आना। अबे दीदे फाड़ फाड़ के क्या देगा? चल से चल। जिस तरह दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, उसी तरह गोली गोली पर लिखा है मरने वाले का नाम। और तेरी तो किस्मत ही बहुत अच्छी है, 6 की 6 गोली पर तेरा ही नाम लिखा हुआ है। Make a crack. मारूंगा, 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 तुझे भी मारूंगा, तुझे भी मारूंगा, तुझे भी मारूंगा, तुझे भी मारूंगा। विक्रांत, विक्रांत, खिलाफ उठने वाली हर आवाज को ऐसे ही खामोश किया जाता रहा है और ऐसे ही खामोश किया जाता रहेगा। विक्रांत, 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 विक्रांत।